ওয়েলকাম টু সায়েন্স স্টাডি ইউটিউব চ্যানেল ঝাড়খণ্ড টেট নিয়ে গুরুত্বপূর্ণ আপডেট ঝাড়খণ্ড টেট নিয়ে একটি কমিটি গঠন করা হয়েছিল যেখানে সিলেবাস এবং বিভিন্ন নিয়মাবলী নিয়ে আলোচনা করার জন্য এবং তাদেরকে রিটার্ন জমা দেওয়ার জন্য বলা হয়েছে যাই হোক সেই কমিটি রিপোর্ট দিয়েছে সেটা শিক্ষা জমা দিয়েছে সেই রিপোর্ট অনুযায়ী যে ব্যাপারগুলো উঠে যাচ্ছে সেগুলো একটু বলবো যারা ফর্ম ফিল আপ করেছে তার জন্য খুবই গুরুত্বপূর্ণ আপডেট जेटेट परीक्षा में अब सभी विषय में अलग अलग नहीं करना होगा पास ऐसा होगा सिलेबस और प्रश्न का लेवल हेडिंग दिए पेपर दिए आज के खबर तो दिए दी जे डेट नियमावली दो हज़ार चौबीस सुनील कुमार झा रांची झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा जेटेट नियमावली में संशोधन होगा नियमावली में बदलाव को लेकर गठित कमेटी ने अपनी रिपोर्ट स्कूल शिक्षा शा, एवं साक्षरता विभाग के सचिव को सौंप दी कमेटी ने मुख्य रूप से नियमावली में दो बिंदुओं पर बदलाव की अनुशंसा की है कमेटी के अनुशंसा के अनुरूप अब अभ्यर्थियों को परीक्षा पास करने के लिए सभी विषयों में अलग अलग पास करने की आवश्यकता नहीं होगी अभ्यर्थी ओवरऑल कट ऑफ के आधार पर परीक्षा पास कर सकेंगे इसके अलावा परीक्षा के सिलेबस व प्रश्नोपत्रों की कठिनाई के स्तर पर प्रावधान में भी बदलाव किया जाएगा कमेटी के अनुशंसा के अनुरूप नियमावली में बदलाव का प्रस्ताव मंगलवार तक तैयार कर लिया जाएगा इस संबंध में सोमवार को बैठक होगी नियमावली में संशोधन को लेकर आवश्यक प्रस्ताव पूरी होने के बाद इसे इसे कैबिनेट की के स्वीकृति के लिए भेजा जाएगा सिलेबस में भी होगा बदलाव झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा के नियमावली में वर्तमान में कक्षा एक से पाँच की परीक्षा के लिए ग्यारहवीं व बारहवीं के सिलेबस और कक्षा छः के आठ के लिए सिलेबस राज्य के विश्वविद्यालय के सिलेबस के अनुरूप रखा गया है प्रश्न की कठिनाई का स्तर भी इसी को इसी के अनुरूप रखा गया था अब इसमें बदलाव किया जाएगा नियमावली में अन्य नियमावली के अन्य प्रावधानों को भी एन के अनुरूप किया जाएगा ऐसा होगा कठिनाई का स्तर कमेटी के अनुसं अनुशंसा के अनुरूप नियमावली में अब कक्षा एक से पाँच के लिए होने वाले परीक्षा का प्रश्न राज्य सरकार द्वारा अनुमोदित पाठ्यक्रम के तहत कक्षा एक से पाँच के सिलेबस पर आधारित होगा पर इसकी कठिनाई का स्तर मैट्रिक या समकक्ष होगा वही कक्षा छः के आठ के छः से आठ की परीक्षा के लिए प्रश्न राज्य सरकार लिए लिए द्वारा अनुमोदित पाठ्यक्रम के अंतर्गत कक्षा छः से आठ के सिलेबस पर आधारित होगा और इसकी कठिनाई का स्तर उच्चतर माध्यमिक या प्लस टू प्लस टू या समकक्ष होगा उल्लेखनीय है कि झारखंड शिक्षक शिक्षा परीक्षा में शामिल होने के लिए लगभग तीन दशमलव पचास लाख अभ्यर्थी ने आवेदन जमा किया है नियमावली में बदलाव की प्रक्रिया पूरी होने के बाद परीक्षा की तिथि घोषित की जाएगी परीक्षा के कट ऑफ में भी बदलाव प्रस्तावित जे टेट के वर्तमान नियमावली में अभ्यर्थी को ओवरऑल पास मार्क्स के अलावा प्रत्येक खंड प्रत्येक टॉपिक विषय में पास मार्क्स लाना अनिवार्य है इसके अनुरूप सामान्य वर्ग के अभ्यर्थी को प्रत्येक खंड में न्यूनतम चालीस फीसदी व ओवरऑल न्यूनतम तो साठ फीसदी अंक लाना अनिवार्य है अत्यंत पिछड़ा वर्ग व आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग में वर्ग के अभ्यर्थी को प्रत्येक खंड में न्यूनतम पैंतीस फीसदी व ओवरऑल न्यूनतम पचपन फीसदी अंक लाना अनिवार्य है अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति आदिम जनजाति व दिव्यांग वर्ग के लिए वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए प्रत्येक खंड में न्यूनतम तीस फीसदी ओवरऑल साठ पचास फीसदी अंक लाना अनिवार्य है कमेटी द्वारा की गई अनुशंसा के रूप अनुरूप अब अभ्यर्थियों को परीक्षा पास करने के लिए केवल ओवरऑल न्यूनतम काट ऑफ प्राप्त अंक लाना होगा तो व्यापार जो दिए कमिटी रिपोर्ट जमा दिए छे जमा देते সিলেবাসে চেঞ্জ করা হয়েছে এবং কাট অফ মার্ক মানে পাশ মার্ক যেটা রাখা হয়েছিল যে ওভারঅল ষাট মার্কস পাস হবে তার সঙ্গে যে পাঁচটা টপিক ছিল সিলেবাসে সেই পাঁচটা টপিকে প্রত্যেকটাতে চল্লিশ পার্সেন্ট নাম্বার নিয়ে পাশ হতে হবে কিন্তু এইটা বদলা মানে বদলে যাচ্ছে সেটা হয়ে যায় ওভারঅল ষাট পার্সেন্ট আমাদের যেমন টেটে যেটা আছে নিয়ম পশ্চিমবঙ্গ টেট বা সিটের যে নিয়মটা আছে যে ওভারঅল ষাট পার্সেন্ট নাম্বার পেলেই হবে সেই নিয়মটাই এখানেও চালু হচ্ছে এবং সিলেবাস একটা সিলেবাসেও চেঞ্জ করেছে সেটা হচ্ছে যে সিলেবাসে মানে ওয়ান টু ফাইভের জন্য যারা আবেদন করেছে তাদেরকে ওয়ান টু ফাইভ যে বইগুলো আছে সেগুলো কিন্তু পড়তে হবে এবং তার লেভেলটা কিন্তু মানে লেভেলটা একটু বেশি হবে মাধ্যমিক মাধ্যমিক লেভেলে হবে এবং সিক্স টু এইটে যেটা আছে সেই সিক্স টু এইটে বইগুলো ভালো করে পড়তে হবে এবং এই বইয়ের যে সিলেবাস সেই কোশ মানে কোশ্চেনগুলো কিন্তু এইচএস লেভেলের হবে ঠিক আছে তো এই হচ্ছে ব্যাপার যে যারা ফর্ম ফিল আপ করেছে তাদের জন্য গুরুত্বপূর্ণ আপডেট আপনারা ভিডিওটা ভালো লাগলে চ্যানেলটা সাবস্ক্রাইব করতে পারেন এবং বন্ধুরবাদ শেয়ার করতে পারেন ধন্যবাদ